Audio Jungle। रुदौली से रेहान खान के साथ आसिफ शेख की रिपोर्ट। रुदौली रेलवे क्रॉसिंग को 10 दिन पूर्व बिना किसी सूचना के रेलवे विभाग द्वारा बंद कर दिया गया, जिससे आम जनता को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं विधायक रामचंद्र यादव ने भी रेलवे विभाग की कार्यशैली को लेकर नाराजगी व्यक्त करते हुए शनिवार को रुदौली रेलवे क्रॉसिंग पर लगे टीन को हटवा दिया। घटना न हो, दुर्घटना न हो, इसको लेकर के स्थानीय पुलिस को भी कह दिया गया है कि दोनों तरफ पुलिस मुस्तैद रहे, सुरक्षा का पूरा इंतजाम रहे। 24 तारीख को पीस कमेटी की बैठक होगी और उसमें हम लोग जो पूरे नगर के लोग हैं, अपने और भी तमाम समाज सेवी संगठन हैं, उनको सबको बैठा करके इसका समाधान निकालेंगे, जिससे रास्ता खुल गया। आम जनता व 2 पहिया वाहनों को कुछ राहत जरूर मिल गई थी, लेकिन रविवार को पुनः टिन लगाकर रास्ते को बंद कर दिया गया। रेलवे गेट तो पहले ही स्थायी तौर पर 10 दिन पूर्व भूमि पूजन करने के बाद ही रेलवे के अधिकारियों ने बंद करवा दिया था, तब से आज तक बंद है। वहीं विधायक रामचंद्र यादव का कहना है कि जनता की समस्या को देखते हुए रास्ता खुलवाया गया है, लेकिन रेलवे विभाग के गैर जिम्मेदारन रवैया देखने को मिल रहा है। 24 तारीख दिन मंगलवार को बैठक कर समस्या का निस्तारण किया जाएगा। वहीं दूसरी ओर आम जनता ने यूपी ब्रेकिंग न्यूज से बताया कि सामना तो करना ही पड़ रहा है सर कि हमारे रामचंद्र विधायक जी जो है इसको खुलवाए थे शनिवार को, आज ये पुनः बंद कर दिया गया है और 2 पहिया और साइकिल वालों को इससे काफ़ी नुकसान भी, आना जाना इसका बाधित हो गया है और यही उनसे आग्रह करते हैं कि पुनः इसको जल्द से जल्द खुलवाया जाए, जिससे आने जाने में लोगों को जो समस्याएं हो रही हैं उससे निजात पाया जा सके। यही उनसे आग्रह है हमारी। आने जाने में बहुत परेशानी, पैदल चलना दुश्वार है और कल खुलवाया गया, आज फिर बंद कर दिया गया। सब गाड़ी घोड़ा इधर उधर से आ रही, परेशान है सब, रास्ता कोई बनाया नहीं जा रहा है। सर जैसा कि कल हमारे माननीय श्री विधायक जी, माननीय श्री रामचंद्र जी ने कल रास्ता 2 पहिया के लिए खुलवाया था, आज फिर बंद कर दिया गया। इसकी बहुत दिक्कतें झेलना पड़ता है आदमियों को, आने जाने वाले को। इसमें मार्ग बंद होने से बहुत बड़ी दिक्कतों का सामना हो रहा है। तो ये मेन रोड होने के कारण इस रोड पर हॉस्पिटल, तहसील, डिग्री कॉलेज सब हैं और सबसे बड़ी समस्या तो ये है कि प्रशासन ने इसका अल्टरनेट कोई भी जो है विकल्प न देखते हुए पहले कोई विकल्प नहीं तैयार किया और उन्होंने रास्ता बंद कर दिया। 2 पहिए के लिए बहुत परेशानी आती है। हमारे श्री रामचंद्र विधायक ने कल इसको खुलाया था शनिवार को और खुला था, आज बंद कर दिया गया।